हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं क्या प्रोडक्ट ओपन कर रही हूँ, चलो मैं आपको बता ही देती हूँ। मैंने इस प्रोडक्ट को बहुत सर्च किया था अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे, लेकिन फिर इतना महंगा प्राइस था इसका, 500 650। फाइनली मुझे स्नैपडील से बेयर एनाटॉमी का अल्ट्रा स्मूदनिंग हेयर मास्क मुझे मिल चुका है, जो मुझे पड़ा है स्नैपडील से 395 रुपीज़ में। मैं आपको टैग कर दूँगी, आप देख लेना। लिटरली ये यूज़ करने के बाद बहुत अच्छा वाव वाली फीलिंग आती है कि मैं ऑलरेडी इसे पहले यूज़ कर चुकी हूँ। मैं दोबारा अगेन मैंने इसे मंगाया है और मैं इसको दोबारा यूज़ करना है मुझे। ये सच में बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मैंने अनबॉक्सिंग कर दी है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इसे यूज़ करके दिखाऊंगी। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू गाइस।